ଆପଣଙ୍କ ଖବରକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି, ମୁଁ ଯୋଗମାୟା। ରାଜ୍ୟସଭା ପରେ ଆଜି ଲୋକସଭାରେ ଆଗତ ହୋଇସାରିଛି ଜାମ୍ମୁ କାଶ୍ମୀର ପୁନର୍ଗଠନ ବିଲ୍। ଏନେଇ ଆଲୋଚନା ମଧ୍ୟ ଜାରି ରହିଛି। ଆସନ୍ତୁ ଶୁଣିବା ବର୍ତ୍ତମାନ ପୁରୀ ସାଂସଦ ଯିଏ ରହିଛନ୍ତି ପିନାକୀ ମିଶ୍ର, ସେ କ'ଣ ବକ୍ତବ୍ୟ ରଖିଛନ୍ତି। And also having recollected my memories, I was behind the bars when Murali Manohar Joshi ji took Ekta Yatra to Kashmir to hoist the national flag in Lal Chowk. And keeping that in the mind, memory of that, and after listening to Mr. Manish Tiwari, I thought I can say a few words, and my party people or my party members also. As of now, there are 100 members who have given me the list as a Parliamentary Affairs Minister. Because हमारे लोग जो है ये भावनात्मक के साथ भावना के साथ इसके साथ जुड़ा हुआ है। It is an emotional attachment. ବର୍ତ୍ତମାନ ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି ସଂସଦୀୟ ବ୍ୟାପାର ମନ୍ତ୍ରୀ ଶ୍ରୀପଦ ରାୟ ତାଙ୍କର ବକ୍ତବ୍ୟ ରଖୁଛନ୍ତି। ବିଲ୍ ଯେଭଳି ଭାବରେ ଆଗତ ହୋଇଛି ବର୍ତ୍ତମାନ ଶ୍ରୀପଦ ନାୟକ ଯିଏ ରହିଛନ୍ତି ସେ ବର୍ତ୍ତମାନ ବକ୍ତବ୍ୟ ରଖୁଛନ୍ତି। ସିର୍ଫ ଏ ଭୂମି ମାତ୍ର ନହିଁ ହେ ଏ ହମାରେ ଲିଏ ମାତୃଭୂମି ହେ ଭୂମି ମାତ୍ର ନହିଁ ହେ ଇସିଲିଏ ମୁଝେ ଲଗା ଥୋଡ଼ା କୁଛ ବୋଲନା ଚାହିଁ ସାରେ ଦେଶ जिस्म मना रहे जो दिवाली में जो वातावरण रहता है ऐसा वातावरण सारे देश में है। मेरा सौभाग्य है मैं इस टाइम पार्लियामेंट अफेयर्स मिनिस्टर हूं, इसीलिए माननीय गृह मंत्री जो बिल पेश किया उनके साथ मुझे 7-8 दिन में बहुत आना जाना घूमना हुआ। मीडिया वाले वो दिखाया, दिखाने के बाद मेरा कॉन्स्टिट्यूंट से इतना फोन आया, कर्नाटक से इतना फोन आया, साहब आप तो ऐसा ये गृह मंत्री जी के साथ ये बिल प्रेजेंट करने में आप मौजूद थे, ये आपके पूर्व जन्म का पुण्य है, ऐसे मुझे मैसेज आया। बट इट इज मोस्ट अनफॉर्चुनेट सर, कांग्रेस पीपल इंक्लूडिंग आई डो नॉट वॉन्ट टू गो इन टू द टेक्निकल डिटेल्स बिकॉज मेनी पीपल हैव स्पोकन अबाउट द व्हाट इज द सिचुएशन इन द काश्मीर आफ्टर 370 एंड आवर मोस्ट लर्नेड कैबिनेट सीनियर कलीग रविशंकर प्रसाद जी इज गोइंग टू स्पीक एंड ही इज गोइंग टू स्पीक आई एम क्वाइट कॉन्फिडेंट एंड वेरी इफेक्टिवली ही इज पुटिंग हिज आर्ग्यूमेंट्स दैट्स व्हाई आई डोंट वांट टू गो इनटू द डिटेल्स ऑफ द टेक्निकल थिंग्स बट आई वुड लाइक टू टेल यू सर व्हेन द एंटायर कंट्री इज स्पीकिंग इन वन वॉइस सारे भारत में एक ही है भारत माता की जय और काश्मीर इंटीग्रल पार्ट ऑफ इंडिया। मुझे एक मैसेज मिला है वो तो हम सबको जब हम स्कूल में पढ़ते थे तब भी हमको ए ए श्लोक जो है हमको ଦେଖୁଥିଲେ ଲୋକସଭାରୁ ବିଲ୍ ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ପାରିତ ହୋଇଛି ବର୍ତ୍ତମାନ ସଂସଦୀୟ ବ୍ୟାପାର ମନ୍ତ୍ରୀ ଶ୍ରୀପଦ ନାୟକ ତାଙ୍କର ବକ୍ତବ୍ୟ ରଖୁଥିଲେ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବରକୁ ଆସିବା, ଲୋକାୟୁକ୍ତ ସଦସ୍ୟ ପାଇଁ ଆର୍ପି ଶର୍ମାଙ୍କ ନାଁ ଅନୁମୋଦନ ହୋଇଛି। ନାଁକୁ ଅନୁମୋଦନ କରିଛନ୍ତି ରାଜ୍ୟପାଳ ଗଣେଶୀ ଲାଲ। ଏହି ଅନୁମୋଦନ ସମ୍ପର୍କିତ ଚିଠି ଆସିଛି ଗୃହ ବିଭାଗକୁ। ତେବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଓଡ଼ିଶାର ଡିଜିପି ଅଛନ୍ତି ଡାକ୍ତର ଆର୍ପି ଶର୍ମା, ତେଣୁ ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ଆରମ୍ଭ ହେବ ନୂଆ ଡିଜିପି ନିଯୁକ୍ତି ପ୍ରକ୍ରିୟା। ବଦଳିବେ ଡିଜିପି ରାଜେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରସାଦ ଶର୍ମା। ଲୋକାୟୁକ୍ତ ସଦସ୍ୟ ପାଇଁ ଡିଜିପି ରାଜେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରସାଦ ଶର୍ମାଙ୍କ ନାଁରେ ରାଜ୍ୟପାଳ ମୋହର ମାରିଥିବା ସୂଚନା ମିଳିଛି। ଡିଜିପି ରାଜେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରସାଦ ଶର୍ମାଙ୍କ କାର୍ଯ୍ୟକାଳ 2020 ମେ 30 ତାରିଖ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରହିଥିଲା, ହେଲେ ସ୍ୱେଚ୍ଛାକୃତ ଅବସର ପାଇଁ ଆବେଦନ କରିଥିବା ଜଣାପଡ଼ିଛି। ଆର୍ପି ଶର୍ମାଙ୍କ ନାଁ ଲୋକାୟୁକ୍ତ ସଦସ୍ୟ ପାଇଁ ଅନୁମୋଦନ ପରେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଡିଜିପି କିଏ ହେବ ତାକୁ ନେଇ ପାୱାର କରିଡରରେ ଜୋରଦାର ଚର୍ଚ୍ଚା ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି। ଡିଜିପି ପାଇଁ ବରିଷ୍ଠ ଆଇପିଏସ୍ ପ୍ରଦୀପ କାପୁର, ବିଜୟ କୁମାର ଶର୍ମା, ସୁରେନ୍ଦ୍ର ପନୱାର, ନାଗେଶ୍ୱର ରାୟ, ସୁନୀଲ ରାୟ ଏବଂ ସତ୍ୟଜିତ ମହାନ୍ତିଙ୍କ ନାଁକୁ ନେଇ ବର୍ତ୍ତମାନ ଚର୍ଚ୍ଚା ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି। ତେବେ ଡିଜିପି ଚୟନ ପ୍ରକ୍ରିୟା ପାଇଁ କିଛି ନାମକୁ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ୟୁପିଏସ୍ସିକୁ ପଠାଇବେ। ନିଯୁକ୍ତି ଉପରେ ମୋହର ମାରିବେ ୟୁପିଏସ୍ସି। ସମ୍ପର୍କରେ ଅଧିକ ସୂଚନା ଜାଣିବା ଫୋନ ଲାଇନ୍ରେ ଅଛନ୍ତି ପ୍ରତିନିଧି ପ୍ରବୀର ପ୍ରଧାନ। ପ୍ରବୀର, ବର୍ତ୍ତମାନ ଡିଜିପି ରାଜେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରସାଦ ଶର୍ମାଙ୍କୁ ଲୋକାୟୁକ୍ତ ସଦସ୍ୟ ପାଇଁ ତାଙ୍କ ନାଁକୁ ଅନୁମୋଦନ ପାଇଁ ରାଜ୍ୟପାଳ ପଠାଇଛନ୍ତି, ତେବେ କାହାକୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଡିଜିପି କରାଯିବ ବା କ'ଣ ପରବର୍ତ୍ତୀ କାର୍ଯ୍ୟପନ୍ଥା ସବୁ ରହୁଛି, ସୂଚନା କ'ଣ? ଦେଖନ୍ତୁ ଯୋଗମାୟା, ବର୍ତ୍ତମାନ 3ଟି ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହେବାକୁ ଯାଉଛି। ଗୋଟେ ପଟେ ଆପଣ ଦେଖିବେ ରାଜେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରସାଦ ଶର୍ମା ଯିଏକି ଡିଜିପି ଅଛନ୍ତି, ବର୍ତ୍ତମାନ ସେ ଲୋକାୟୁକ୍ତ ସଦସ୍ୟ ପାଇଁ
से मनोनीत होती राज्यपाल ना अनुमोदन कर लोकायुक्त सदस्य हे नंबर एक नंबर दुई है जदि आरपी शर्मा लोकायुक्त आयुक्त होती तो जगार बर्तमान पुलिस मुखिया किए हेबो ताकु नहीं बर्तमान चर्चा चली दुई नंबर तीन है जेहेतु बर्तमान गोटे लंबा प्रोसेस चलो कारण देखिए नुआ डीजीपी जी हे तक ना बर्तमान जीव यूपीएससी को जीव यूपीएससी पुणे राज्य सरकार को देवे राज्य सरकार से तीन जन ना भितर जन सिलेक्शन करेंगे ये गोटे लंबा प्रोसेस अच्छी तो यार भितर बर्तमान इनचार्ज डीजीपी किए हम ताकु नहीं गोटे चर्चा होनोटी डेभलपमेंट बर्तमान होती जहां सूचना मिली कि आज संध्या सुधा परवर्ती जे रही है इनचार्ज डीजी किए ना आज मनोनीत हो पाए आज जहां सूचना मिली कि बीके शर्मा जी की अच्छा बर्तमान फायर डीजी जी अच्छा बीके शर्मा 1986 वरिष्ठ आईपीएस ऑफिसर पूर्व माने भल भल पोस्ट थे पुलिस कमिश्नर थे क्राइम ब्रांच एडीजी थे से आज आज इनचार्ज डीजीपी भाव आज निजुक्ति पारती राज्य सरकार जहां डेवलपमेंट बर्तन होनेपटे देखिए आज जेहेतु से पूर्व डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद शर्मा जी की बर्तमान डीजी अच्छा जिते ना बर्तमान अनुमोदित अनुमोदित हो सारी अच्छा ना जेहेतु अनुमोदित हो सारी लोकायुक्त सदस्य सी भिआरएस अप्लाई करते तो भिआरएस को आज एक्सेप्ट करती राज्य सरकार कल्पना जल्पना बर्तमान जारी रही डीजीपी राजेंद्र प्रसाद शर्मा बदल में बर्तमान किए डीजीपी हे बहुत बहुत धन्यवाद प्रवीर समस्त सूचना संपर्क में अधिक आलोचना करने सीधा सड़क आम सहित जोड़ी होती आम प्रतिनिधि नवेश महांती नवेश बर्तमान जो भाव में डीजीपी पदरे डाक्टर आरपी शर्मा रही किंतु लोकायुक्त सदस्य भाव में मनोनीत करने बर्तमान जो प्रक्रिया आरंभ हो कौन यह अधिक आप सूचना रोचे आम बर्तमान जगमेय पुलिस मुख्यालय अच्छा डीजीपी कार्यालय परिसर में अच्छा आज किसी समय डीजीपी आसपे और प्रतिक्रिया आम चाहिए निहत प्रतिक्रिया से कौन रखुं तेज जदि आम किद तल कथ डीजीपी सहित बाबद में कथल डीजीपी से कही प्रक्रिया चली से भिआरएस कथा पचारूँ डीजीपी हालुका आवर नहीं भिआरएस बर्तमान से आवेदन करना तेणु बेस जदि सहित आम जी संपर्क अच्छा से बेस खुशी प्रकाश कर लोकायुक्त तो गोटे एमती पदवी जहाँ कि आरपी शर्मा आम कही जे अति भल जड़े मनीष जे कि सठिक भाव परिचालना करें तेज आरपी शर्मा जीवापर परवर्त डी किए होती कि बर्तमान सुधा भी आरंभ होगा कल्पना जल्पना आरंभ होगा जहाँ प्रक्रिया रही राज्य सरकार पांचटी ना को यूपीएससी को पठाइबे और से पांचटी ना रु यूपीएससी तीन जन को स्क्रुटिनाइज कर सुपारिश कर राज्य सरकार को राज्य सरकार जन को क्या डीजी करेंगे जदि आउटे ब्रडली आम देखा डीजीपी जो बर्तमान यू डीजीपी बदल हो नुआ डीजीपी आसपे या सहित अनेक पर आईपीएस स्तर में होगा जाऊँगी क्राइम ब्रांचर आडिशनल डीजी से बदलिए भिजिलेंसर निर्देशक देवाशीष पाणिग्राही जहाँ चर्चा चलती है जहाँ देवाशीष पाणिग्राही बर्तमान आज भेटिक जा डीजीपी को भेटार कारण जमापड़ना तेणु जहाँ अनुमान कर आलोचना होने सेन्टर को जवा लगी डेपुटेसन आवेदन करदवी खाली रहीपर फायर भाई गोटे गुरुत्वपूर्ण पदवी में अच्छा बीके शर्मा नहीं कि आलोचना चली तेज मोटामोटी कह गए बहुत बड़धरण परिवर्तन हम और या सहित जो रही एसपी मैंने जिलार एसपी मैंने स्तर में अदलबदल हो जमीक कटक्र डीसीपी अखिलेश सिंह कहु से डेपुटेसन जावाई आवेदन कर सारी तेणु तक बदल हे राउरकेलार सामान अवस्था रही तेणु मोटामोटी आम कहीपर दिने कि दुई दिन मध्य बहुत बड़धरण गोटे आईपीएस स्तर में अदलबदल हो तेज किए क्यों स्थान को जी एवं नुआ डीजीपी किए हे नुआ डीजीपी आसला परे तांकर से जो पुणा टीम अच्छे से टीम के नहीं चलेबे किंबा नुआ चित्र स्पष्ट हो जीव बहुत बहुत धन्यवाद नवेश समस्त सूचना पाई नवेश महांती थिले सीधा सड़क अधिक सूचना दूथिले संपर्क में बर्तमान समय हो बुलेटिन नहीं जीव।